मैं कह जी सत श्री अकाल, हरे कृष्णा। तो आज का जो सेशन असं ले रहे हैं, स्पिरिचुअलिटी क्यों जरूरी है, की लोड़ है स्पिरिचुअलिटी दी, क्यों असी ले रब दा ना, क्यों हरे कृष्णा बोलने, क्यों राम राम बोलने, सतनाम श्री वाहेगुरु। साढ़े गुरु ग्रंथ साहिब की आख्या होया, कलयुग नामाधार, रब दा नाम लेके हो जांदी है भवसागर तो नैया पार, कलयुग नामाधार। तो आनू लगता है स्पिरिचुअलिटी बोरिंग है, और मैनू ए दस दो तुसी ए जग च केड़ी ऐसी चीज़ है तुहानू खूब इंट्रस्टिंग लगती है, जिदा इंट्रस्ट तुहानू कदी फिक्का नहीं पैंदा है। इस जग दे जो प्लेजर है ना, ते नश्वर प्लेजर है। उन प्लेजरां च की है, और प्लेजर अगर ट्रेन च हॉर्न्स वर्गे आंदे हैं, जस्ट अ मिनट, दिस इज ट्रेन पासिंग बाय, सो द प्लेजर ऑफ दिस वर्ल्ड आर मोमेंटरी, दे हैव अ बिगिनिंग, दे हैव अ एंड, बट व्हाट वी आर लुकिंग फॉर इज लास्टिंग प्लेजर, नेवर एंडिंग, एंड दैट इज नॉट पॉसिबल थ्रू मैटर। इफ यू वॉन्ट टू एंजॉय लास्टिंग हैप्पीनेस, everlasting peace and eternal life, then revive your spiritual nature. ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਿਰ ਆਨੰਦ ਚਾਹੀਦਾ, ਚਿਰ ਆਨੰਦ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਆਨੰਦ ਜੋ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਤਮਾ ਹੋ। ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਪਲੈਜਰ ਹੈ, ਉਹ ਪਲੈਜਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਰਸਗੁੱਲਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਰਸਗੁੱਲਾ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦੋ ਰਸਗੁੱਲੇ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦਸ ਰਸਗੁੱਲੇ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 50 ਰਸਗੁੱਲੇ ਖਾ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ ਲੱਗ ਜਾਣਾ, ਹੱਟੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾਣੀਆਂ, ਲਾਈਕ ਵਾਟ ਟੂ ਸੇ, ਬਟ ਸਮ ਪੀਪਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਪੰਜਾਬੀ ਐਂਡ ਸਮ ਡੋਂਟ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਟ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਜਗ ਦੀ ਸਰੀਰ ਦੇ ਜੁੜੀ ਹੋਈ, ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਕਿਹੜੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਜਦੋਂ ਅਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਜੋ ਸੁੱਖ ਦਾ ਅਨੁਭਵ ਹੈ ਉਹ ਦੁੱਖ ਦਾ ਅਨੁਭਵ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਰਸਗੁੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਖਾ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਟ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਪੇਟ 'ਚ ਪੀੜਾ ਮਾਰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਟ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਤਮਾ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਿਲ ਜਾਵੇਗਾ, ਤਾਂ ਆਤਮਾ ਦਾ ਆਨੰਦ ਜੋ ਹੈ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਤਮਾ ਨਹੀਂ ਮਰਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਉਸ ਲੋਕ ਦਾ ਪਲੈਜਰ ਹੈ, ਸ਼ਾਸ਼ਵਤ ਪਲੈਜਰ ਹੈ, ਉਹ ਪਲੈਜਰ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ, ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ, ਕਰਤਾਪੁਰ ਨਿਰਗੁਣ ਨਿਰਭੈ ਨਿਰਭੈ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਰਗੁਣ ਜੇ ਆਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਨਿਰਗੁਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੋ ਤਿੰਨ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਸਤੋਗੁਣ ਰਜੋਗੁਣ ਤਮੋਗੁਣ, ਉਹ ਤਿੰਨ ਗੁਣਾਂ 'ਚ ਇਨਫਲੂਐਂਸ 'ਚ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਉਹ ਦਿਵਯ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਨਿਰਗੁਣ ਹੈ, ਭੌਤਿਕ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਸਰੀਰ ਹੈਗਾ। ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਜੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਲੋਕ, ਧਰਤੀ ਇੱਕ ਲੋਕ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਦਾ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ, ਟਾਈਮ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹੈ ਭਗਵਾਨ। ਤਾਂ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਜੇ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨਾ ਮਿੱਠਾ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਮਿੱਠਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਭਗਤੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਨੀ ਮਾੜੀ ਮਾੜੀ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰਾਂ 'ਚ ਟਿੱਕੇ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਲਾ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੈਂ ਗੀਤਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਉਮਰਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਆਖਦੇ ਆ, ਕੁਮਾਰੇ ਤਾਗਿਆ ਕੁਮਾਰੇ ਕੁਮਾਰ ਆਚਰਿਤ ਪ੍ਰਗਿਆ, ਕੁਮਾਰੇ ਆਚਰਿਤ ਪ੍ਰਗਿਆ। ਹਾਂ, 5 ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਸ਼ੂ ਪਕਸ਼ੀ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਇਨਸਾਨ
सब तो सब की है और रब दा अंश है। अलग अलग गड़ियां च गड्डी होंदी है ना, गड्डी वो गड्डी च ट्रैवल कर रहे हैं। हाँ किसी दे कोल 800 हैगी, किसी दे कोल नैनो हैगी, किसी दे कोल वो ट्रक हैगा। हाँ किसी दा मोटा शरीर, किसी दा छोटा शरीर, किसी दा पतला शरीर, किसी दा लंबा शरीर, कोई कोई कुत्ते दे शरीर च है, कोई बिल्ली दे शरीर च है, कोई हाथी दे शरीर विच है। ये सारी ये सारियाँ की हैं, सारियाँ अलग अलग गड्डियाँ हैं, यानी गड्डिया दे विच आत्मा ट्रैवल करती है। तो तुहानू जो 84 लाख च जो जोनियाँ है उहदे विच तुहानू एक घूमने का फिर खत्म करना है। तुहानू रब का नाम लेना होगा। हाँ नहीं तो रब का नाम नहीं ले लोगे तो की होएगा, 84 लाख दे विच बंदे गेड़े खावेगा। हुण तुसी सोचदे हो ओ उमरा तो गेड़े मारने दिया। हाँ इधर उधर गेड़े मारो, फिल्मी गाने गाओ, तुसी इस जगह च गेड़ियाँ मार मार के टाइम वेस्ट करते रहो तो की नतीजा होना है? तुहानू 84 लाख ही होनी विच गेड़ियाँ मारनियाँ, गेड़ियाँ तो गेड़ियाँ। जे तुसी रब दा नाम ले लोगे तर जाओगे, भाव सागर तो तर जाओगे। तो असी यह शरीर नहीं है, असी आत्मा है। सानू यह शरीर चंगी हेल्थ, इस शरीर की चंगी हेल्थ मेनटेन करनी है। तो दिमाग भगवान ने दिता होया है, इस दिमाग का चंगा इस्तेमाल करना हैगा। जो दिमाग है तुहाडी बुद्धि है, इहनू तुहानू शास्त्र पढ़ पढ़ के तेज करना होगा। संता जी वाणी भगवंता संत जो संत की वाणी बोलने, संत जो है भगवान का ही संदेश देंगे। तो भगवत गीता जो है भगवान का संदेश है, ठीक है। तुहानू पता है साढ़े गुरु नानक जी कितों आए? एक बार गुरु नानक जी गए थे उड़ीसा के जगन्नाथ जी के दर्शन मारन, पर उधर जगन्नाथ जी मंदिर च इन्ने आक्रमण हो चुके हैं, मुगलों ने इन्नी बार अटैक किया है कि हुण वो सबनों अलाउ नहीं करते हैं। तो की होया, उन्होंने भी मना कर दिता। तो ओके साढ़े गुरु नानक जी ने की किया, वो समुद्र के किनारे बह गए। एंड मैं माफ़ करना, मेरी हूँ मैं पंजाबी थोड़ी भुल गई हाँ कि पंजाब दे, क्योंकि मराठी 4 साल मराठी, हूँ 1.5 साल बंगाली, तो हूँ मेरी पंजाबी खूब खराब हो गई है। पर तुसी मेरे प्रयासों नू कबूल करना, हाँ स्वीकार करना। तो की होया, साढ़े गुरु नानक देव जी बह गए समुद्र के उत्थे बह के, तो इन्ने भाव नाल जगन्नाथ जी के भजन सुना लगे, जगन्नाथ जी का सिमरन करन लगे। सिमरन किदा सिमरन? जो कोई है ही नहीं तो किदा सिमरन? भगवान है, हरी का सिमरन, गोविंद का सिमरन, गोपाल का सिमरन। उन्होंने भजन सुन सुन के की होया, जो तो मंदिर च पांडे जगन्नाथ जी ने भोग अर्पण करन लगे, जगन्नाथ जी ने भोग नहीं खाया। तो सब ना है की होया, जगन्नाथ जी भोग नहीं खाया की होया? जगन्नाथ जी समुद्र किनारे चले गए भजन से। जगन्नाथ जी जो है वो पंडे दे ड्रीम विचो सपने च आए, आख्या मेरा इन्ना बड़ा भक्त उत्थे बैठा है, जदों तक तुसी ओनू मंदिर के अंदर अलाउ नहीं करेंगे मैं अन्न नहीं चखना। तो ऐसे करके भगवान भगवान दा जगन्नाथ जगत जगत दे नाथ ता उनका अपने भक्तों के साथ जो है आदान प्रदान है, ठीक है। सो भक्ति जो है असली रस, असली जो जरा स्वाद हैगा, नेक्टर हैगा, रस हैगा, भक्ति दे विच है, वो साडा भगवान दे विच कनेक्शन दे विच है। अखंड पाठ, अखंड कनेक्शन, अखंड कीर्तन, भक्ति दे विच असली रस है। भक्ति दे बिना, भक्ति दे बिना जो भक्ति है जी, ओदे बिना जीवन नीरस है। तो तुसी असी सब मिलके की करांगे? रब दा नाम लेवांगे। ओ ठीक है जी, किसी ने अल्लाह कह के बुलाना है, किसी ने वाहेगुरु कहना है, किसी ने राम, किसी ने कृष्ण कहना है, किसी ने बोलना जी जीसस क्राइस्ट सन ऑफ गॉड। चंगा है जी, प्रेज द लॉर्ड, रब दा नाम लो, सारे मिलके बोलो गोविंदा गोपाला गोविंदा
गोपाला वेंकट रमना नंद दुलाला वेंकट रमना नंद दुलाला गोविंदा गोपाला हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय प्रभुपाद जय प्रभुपाद जय श्रील प्रभुपाद। भगवद गीता यथारूप का अध्ययन कीजिए, जीवन में पालन कीजिए और जीवन को सफल बनाइए। हरे कृष्ण, थैंक यू। और ये जो तिलक है ये भगवान विष्णु का चरण है और ये इस पर तुलसी लगा है। हरे कृष्ण।